हाय फ्रेंड्स, आज मेरा पास आया है जियोनी का P5W का मॉडल। ये देखिए, इसमें फ्रेंड्स चार्जिंग नहीं हो रहा है। ठीक है, ये देखिए फ्रेंड्स, मैं चार्जर लगाता हूँ। ये देखिए, ये चार्जिंग नहीं हो रहा है। देखिए फ्रेंड्स, ये देखिए फ्रेंड्स, ये इसमें चार्जिंग हो रहा है। ठीक है, लेकिन इसमें फ्रेंड्स इसमें नहीं हो रहा है। ये देखिए, चार्जिंग नहीं हो रहा है। ठीक है, तो चलिए फ्रेंड्स, इसका चार्जिंग सेक्शन हम चेक करते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, जियोनी P5W, इसका सारा स्क्रू मैंने खोल लिया है। ठीक है, तो चलिए फ्रेंड्स, इसको हमको खोल के इसका चार्जिंग हम चेक करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, चार्जिंग हम चेक करेंगे चार्जर लगा के। चार्जर मैंने लगा लिया। 20 वोल्ट में रख देना है मीटर को। ये देखिए फ्रेंड्स, हम चेक करेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, ये चार्जर का वोल्टेज इसमें कनेक्टर से नहीं आ रहा है, इसलिए इसका चार्जिंग नहीं हो रहा है। ठीक है, तो चलिए फ्रेंड्स, इसका फर्स्ट हम चार्जिंग कनेक्टर चेक करते हैं, देखते हैं चार्जिंग होता है कि नहीं होता है। ठीक है, तो चलिए फ्रेंड्स, इसको हम खोल लेते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, इसको मैंने खोल लिया है। तो चलिए फ्रेंड्स, इसको हम चेंज करते हैं। ये फ्रेंड्स देखिए, ये है इसका नया वाला चार्जिंग कनेक्टर। ये देखिए, इसको हम इसमें लगाएंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, इसको हम कनेक्टर को ये चार्जिंग कनेक्टर को रिमूव करते हैं बोर्ड से। ठीक है, पहले इसमें थोड़ा फ्लक्स लगाएंगे, ये आसानी से रिमूव हो जाएगा। ठीक है, मैंने फ्लक्स लगा दिया। ये देखिए फ्रेंड्स, ये चार्जिंग कनेक्टर, इसको मैंने हटा दिया। ठीक है, नया चार्जिंग कनेक्टर इसमें हम लगाएंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, ये चार्जिंग कनेक्टर मैंने ये पुराना वाला इसमें निकाल दिया और ये नया वाला इसमें लगाएंगे। ये देखिए, ठीक है।
ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसको पूरा लगा दिया, चार्जिंग कनेक्टर नया डाल दिया इसमें। तो इसको पहले साफ कर देते हैं, ठीक है। ये देखिए फ्रेंड्स, पूरा अच्छे से लगा लिया। तो चलिए फ्रेंड्स, अभी हम इसमें लगाएंगे सब बोर्ड को, इसमें लगाएंगे फ्लेक्स बोर्ड को, ठीक है। देखेंगे इसमें चार्ज होता है कि नहीं होता है, ठीक है। ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसको ऑन कर दिया हूँ, ठीक है। अभी देखते हैं इसमें चार्ज होता है कि नहीं होता है, ठीक है। ये फ्रेंड्स देखिए, ये अभी चार्ज चार्ज इंडिकेटर इसमें शो कर रहा है, ठीक है। तो चलिए फ्रेंड्स, ये था Gionee P5W का चार्जिंग का सलूशन, ठीक है। इस वीडियो से आप लोगों को सीखने को मिला तो वीडियो को लाइक कीजिए, और चैनल में पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मैंने इस तरह के कंटेंट इस चैनल पे लाता रहूँगा, ठीक है। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो यहीं पे ख़त्म करते हैं। रहता हूँ, नमस्ते, बाय बाय।